हेलो गाइस, वेलकम टू अनीशा चैनल। तो आज हम लोग मेरे खिलौने देखने वाले हैं और ये फ़ोन का डिब्बा नहीं है। फ़ोन का डिब्बा मत समझना, ये बहुत पुराना है तो आज मैं इसे अनबॉक्स करने वाली हूँ। अरे तो खुल ही नहीं रहा, लगता है मैजिक से ही खोलना पड़ेगा। तो गाइस हम लोगों ने खोल जाए तो सबसे पहले इसमें से मैं निकालूंगी ड्रैगन। ये मेरा फेवरेट टॉय है तो हम इसे रखेंगे यहाँ पे। दूसरा है हमारा एक घर, कुछ नहीं है आइडिया। हाँ, ये है हमारा मेरी बहन का टॉय। ये देखो, वाह कितना क्यूट है। बस ये इसका नहीं है, बस कोई बात नहीं, डाल दिया। तीसरा है हमारा मेरी फेवरेट डॉल और इसकी मुंडी टूटी हुई है। हमारा चौथा टॉय और इसका मुंह निकला हुआ, रुक जा, भी जुड़ गया। तो ये हमारा चौथा, और ये पेन होल्डर भी बन सकता है। मैं दिखाऊं पेन होल्डर, तो ये देखो, इसको मैं टांग, अबे टंग जा यार, पेन से ही होगा। ये तो यहीं पे पेन करना है, अभी पागल। ये देखिए गाइस, पेन होल्डर। तो मैं इसे, ये वर्क भी करता है, पढ़ाई करने के लिए सही है। तो ये है, तो इसमें से निकलता है ये सब। ये देखो कितना क्यूट है। अभी किसी से साइड में कर देते हैं। तो गेम भी बहुत सारे खिलौने दिखाते हैं क्योंकि मेरे पास पूरे खिलौने का भंडार है। और 6 में हमारी एक छोटी सी कार, जो चलती भी है, अच्छे से चल रही है। और हम इस पर किसी को बैठा भी सकते हैं, ड्राइवर बना के। तो गाइस ये है हमारा ड्राइवर, तो हम इसे अब बैठाएंगे। अरे देखिए, अब हमारा है, हाँ मिल गया, ये डॉल जिसके हाथ में हम लोग लगा सकते हैं। एक सेकंड रुकना गाइस, ये देखिए, हम इसको इधर भी लगा सकते हैं। ये देखिए, अभी लड़ाई शुरू होने वाली है। इन 3, अबे गिर गया। इन 3, 2, 1 और she lose। तो आज की विनर है हमारी ये गुड़िया। सब लोग ताली बजाओ यार। तो और ये राइट का पेट तो क्यूट है, ड्रैगन है, ड्रैगन। इसकी मम्मी है ये, और ये इसका बच्चा है। तो हम इसके हाथों में इसे ऐसे सेट करते हैं। दूसरे हाथ में सेट हो जाएगा। अरे नहीं, उस हाथ में सेट होता है। तो ये देखिए, ये हमारा फाइनल लुक। थोड़ा मम्मी इधर कर ले। हाँ देखिए, और एक जादू दिखाऊं, मेरी बाइक। हाँ ये देखो, ये मेरी बाइक है, मैं इसको इस पे चला भी सकती हूँ, दिखाती हूँ। गेस करना ये सब किस किस के खिलौने। इन दोनों ये किस
चीज का खिलौना ये किस में से निकला, आप गेस करके कमेंट में बताना। इसे ऐसे नहीं ऐसे लगा देंगे। ये देखिए बैठ गया। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। गिर गया। दूसरे टॉय पे, नेक्स्ट टॉय पे हम लोग जाते हैं। ये है हमारा, पता नहीं ठीक है। ओए ये डायनासोर है कि मगरमच्छ, कुछ समझ नहीं आ रहा। किस स्पाइक्स बहुत मिलती है। आओ शायद से हम लोग इसे यहाँ पे रखेंगे। अब हम नेक्स्ट आइए, एक लेडी बग सबसे फेवरेट है मेरी। ये लेडी बग है, बहुत पुरानी है। मैं जब छोटी थी ना, मैंने इसमें नेल पेंट लगा दिया था, देखिए। तो अभी हम इसे खोलेंगे। ये बहुत सुंदर है, चलो इसे उड़ाते हैं। सबसे पहले ये नीचे आएगी। चलो इंट्री खत्म निकाल दो। In 3, 2, 1, go! ज़्यादा ओवर एक्टिंग नहीं करते हैं। तो गाइस दूसरा है हमारा ये कीड़ी। शक मत करना, इसका यहाँ पे छेद है, पहले से ही था, मैंने तोड़ा नहीं है। आप भी मुझ पर शक करने लगते हैं यार। ये बहुत है। और ये है एक रिंग जो हम पहनते हैं। वो एक और रिंग है, ये देखिए, दो रिंग्स। ये साल को पहनते हैं। ये देखिए, ओ एक चीज तो भूल गई। आपने ये डॉल देखी है ना, इसका ना मैंने ना ये नई कपड़ा नहीं पहना। देखो इसका आधा लेग आधा बॉडी। अब इसके हम पहनाएंगे कपड़े और ये बहुत सुंदर लगता है, देखिए। और ये घूम भी सकती है। वाओ, और ये है हमारा रॉकेट। और यहाँ पे सारे हम लोग इसको स्टेप भी कर सकते हैं पेपर से। सो गाइस ये है हमारे एग्जाम्पल के लिए पेपर, और ये है, तो देखिए सबसे पहले हम लोग इसको ऐसे इस पे डालेंगे। हो गया। ये देखिए स्टार बन, अरे यार ये देखिए स्टार बन गया हमारा। एक दो स्टार आपको दिखेगा नहीं, पर सच्ची में स्टार बनेगा। देखा ये डिजाइन। तो गाइस ये है मेरे पूरे खिलौने। ये इसकी फ्रेंड है, ये इसका फ्रेंड है, तो ये सब परिवार में रहते हैं। तो आपको कैसा लगा आज का वीडियो? अच्छा लगा तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो ज़रूर दे देना, और बेल आइकन भी दबा देना। तो बाय बाय, तब तक के लिए बाय।